झोंकों को कांच की बोतलों में डाला गया। हर बोतल में वर्षा का पानी भरा था और ऊपर एक संकरी नली से सील किया गया था। उन नलियों से तार निकलकर बीच में लगी एक छोटी घंटी से जुड़े थे। जैसे ही तूफान पास आता, बाहर का वायु दाब कम होने लगता और इस वजह से झोंक छटपटाने लगती और ऊंचाई की ओर जाने की कोशिश करती। वे नलियों से ऊपर चढ़कर भेल की हड्डी से बने ट्रिगर को छू लेती, जो तार खींचकर हथौड़े को घंटी पर मारता था। और जितनी ज्यादा झोंक ऊपर चढ़ती, घंटी उतनी ही बार बजती, ये चेतावनी देते हुए कि तूफान आने वाला है।